तो आज होगी थी थोड़ी सी तबीयत ख़राब, तो आज बनाया जाए बेसन का शीरा। तो सबसे पहले देसी घी और बेसन को कर लो आपस में मिक्स। आपस में पकाने के बाद उसका रंग थोड़ा सा ऐसा हो जाएगा। उसके बाद इसमें डाल लो पानी, इसको थोड़ा पतला करने के लिए, और फिर इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ी शुगर। चीनी डालने के बाद अगर घर पे पड़े हैं बादाम तो वो भी डाल लेंगे, और लो बन के तैयार। अब इसे खाओ, अपनी तबीयत सही करो और स्वाद लो।